आरत कही विचार न काऊ सुज जुआरा ही आप अंधाओ सुनी मुनि वचन कत रघुराओ नाथ तुम्हारे ही हाथ उपाओ। आर्थ दुखी लोग कभी विचार कर नहीं कहते, जुआरी को अपना ही राव सोचता है। मुनि के वचन सुनकर श्री रघुनाथ जी कहने लगे, हे नाथ उपाय तो आप ही के हाथ है। सब कर ही तो रूप राव जी राके आयुष किए मुदित फुर भाषे। प्रथम जो आयुष मोह कहूँ होई माथे मानी करो सिख सोई। आपका रूप रखने में और आपकी आज्ञा को सत्य कहकर प्रसन्नतापूर्वक पालन करने में ही सबका हित है। पहले तो मुझे जो आज्ञा हो मैं उसी शिक्षा को माथे पर चढ़कर करूँगा। पुनि जही कहा जस कहब गोसाई सो सब भांति घटी सेवकाई। कहा मुनि राम सत्य तुम भाषा भरत सदैव विचारो न राखा। फिर ये गोसाई आप जिसको जैसा कहेंगे वो सब तुम्हारा से सेवा में लग जाएगा, आज्ञा पालन करेगा। मुनि वशिष्ठ जी कहने लगे, हे राम तुमने सच कहा, पर भरत के प्रेम में विचार को नहीं रहने दिया। तेहि ते कहूँ बहोरी बहोरी भरत भक्ति बस भई मति मोरी। मोरे जान भरत रुचि राखी, जो कीजिए सो शुभ शिव साखी। इससे बार बार कहता हूँ, मेरी बुद्धि भरत की भक्ति के वश हो गई है। मेरी समझ में तो भरत की रुचि रखकर जो कुछ किया जाएगा, शिव जी साक्षी है, वह सब शुभ ही होगा। दो भरत विनय सादर सुनिए करिए विचारो बहुरी। करब साधु मत लोग मत नृपनाय निगम निचोरी। पहले भरत की विनती आदरपूर्वक सुन लीजिए, फिर उस पर विचार कीजिए। तब साधु मत लोग मत राजनीति वेदों को निचोड़ सार निकाल कर वैसा ही उसी के अनुसार कीजिए। गुर अनुरागो भरत पर देखी, राम हृदय आनंद विशेषी। भरत धर्म धुरंधर दानी, निज सेवक तन मानस बानी। भरत जी पर गुरु जी का स्नेह देखकर श्री रामचंद्र जी के हृदय में विशेष आनंद हुआ। भरत जी को धर्म धुरंधर और तन मन वचन से अपना सेवक जानकर बोले, गुरु आयस अनुकूला वचन मंजू मरुतु। मंगल मूला नाथ सपत पितु, चरण दुहाई भयो न भुवन भरत संभाई। श्री रामचंद्र जी गुरु की आज्ञा को कोमल और कोमल और कल्याण के मूल वचन बोले, हे नाथ आपके सौगंध और पिताजी के चरणों की दुहाई मैं सत्य कहता हूँ कि विश्व भर में भरत के समान भाई कोई हुआ ही नहीं। जे गुरुपद अम्बुज अनुरागी, ते लोको वेदो बड़ भागी। राउर जा परस अनुरागो, को कही सकई भरत कर भाऊ। जो लोग गुरु के चरण कमलों के अनुरागी हैं, वे लोक और लौकिक दृष्टि में से भी और वेद में परमार्थिक दृष्टि से भी बड़ भागी होते हैं। फिर जिस पर आप गुरु का ऐसा स्नेह है, उस भरत के भाग्य को कौन कह सकता है। लखी लघु बंधु बुद्धि सकुचाई, करत बदन पर भरत बड़ाई। भर तो कहिए सोई की भलाई, यस कही राम रहे अर गाई। छोटा भाई जानकर भरत के मुंह पर उसकी बड़ाई करने में मेरी बुद्धि सकुचाती है। फिर मैं तो यही कहूँगा कि भरत जो कुछ कहे वही करने में भलाई। ऐसा कहकर श्री रामचंद्र जी चुप हो गए। तब मुनि बोले, भरत सन सब संकुच तजित, आद कृपा सिंधु पे बंधु सन कहो हृदय की बात। तब मुनि भरत जी से बोले, ये तात सब संकोच से आकर कृपा के समुद्र अपने प्यारे भाई से अपने हृदय की बात कहो। सुनी मुनि वचन राम रुक पाई, गुरु साहिब अनुकूला घाई लगी। अपने सिर सबू चरो भारू, कही न सकी कछु कर ही विचारू। मुनि के वचन सुनकर और श्री रामचंद्र जी का रुख पाकर गुरु तथा स्वामी को भर पेट अपने अनुकूल जानकर सारा बोझ अपने ही ऊपर समझकर श्री भरत जी कुछ नहीं कह सकते। वे विचार करने लगे। पुलकी शरीर सभा भय ठाढ़े, नीरज नयन नेह जल भाड़े। कहब मोर मुनि नाथ निभाहि, ते अधिक कहो मैं कहा। शरीर से पुलकित होकर वे सभा में खड़े हो गए। कमल के समान नेत्र प्रेमाश्रु की बाढ़ आ गई। ये बोली, मेरा कहना तो मुनिनाथ ने ही निभा दिया। जो कुछ मैं कह सकता था वो उन्होंने ही कह दिया। इससे अधिक मैं क्या कहूँ। मैं जानूँ निज नाथ स्वभाव अपराधिक हूँ, पर कहूँ ना काऊ। मुँह पर कृपा सनैव विशेषी, खेलत खुनिस ना कबू देखी। अपने स्वामी का स्वभाव में जानता हूँ, वे अपराधी पर भी कुछ कभी क्रोध नहीं करते। मुझ पर तो उनकी विशेष कृपा और स्नेह है। मैंने खेल में ही कभी उनकी सिर्फ अप्रसन्नता नहीं देखी। शिशुपन ते परिह हरे हो ना संगु, कबू न किन्ना मोर मन भंगू। मैं प्रभु कृपा रीति जय ये जो ही हरे हो खेले जिता वही मोहे। बचपन से ही मैंने उनका साथ नहीं छोड़ा और उन्होंने भी मेरे मन को कभी नहीं तोड़ा। मेरे मन के प्रतिकूल कोई काम नहीं किया।
मैंने प्रभु की कृपा की रीति को हृदय में भली भांति देखा, अनुभव किया, और मेरे हारने पर भी वे खेल में प्रभु मुझे जिता देते रहे हैं। महु सने सकोज बस सन्मुख, कहीं ना बिन दर्शन तृपित, न आजू लगी प्रेम प्यास से चैन। मैंने भी प्रेम और संकोच कभी सामने मुँह नहीं खोला। प्रेम के प्यासे मेरे नेत्र आज तक प्रभु के दर्शन से तृप्त नहीं हुए। विधि न सके सही मोर उलरा, नीच बिचू जन्नी मिसपारा, यह कहत मोहि आज न शोभा, अपने समुझी साधु सूचि को भा। परंतु विधाता मेरा दुलार ना सह सका, उसने नीच माता के बहाने मेरे और स्वामी के बीच अंतर डाल दिया। यह भी कहना आज मुझे शोभा नहीं देता, क्योंकि अपनी समझ से कोई साधु और पवित्र हुआ है। जिसको दूसरे साधु और पवित्र माने वही साधु है। मातु मंदी में साधु सुचाली, और अस अनत कोटि कुचाली, फरई की का तो बाली सुसाली, मुपता पेशाव की सांबो काली। माता नीचे और मैं सदाचारी और साधु हूँ, ऐसा हृदय में लाना ही करोड़ दुराचारों के समान है। क्या कोदो की बाली उत्तम धान फल सकती है? क्या काली घोगी मोती उत्पन्न कर सकती है? सपने हूँ दोषक लेसु ना काहू, मोरा भाग उधती अवगाहू, बिनु समझे निज अघ परिपाको, जारिए जाए जननी कही काकू। स्वप्न में भी किसी को दोष का लेश भी नहीं है। मेरे अभाग्य ही अथा समुद्र है। मैंने अपने पापों का परिणाम समझ बिना ही माता को कटु वचन कहकर व्यर्थ ही जलाया। हृदय हरि हर हूँ सब ओरा, एक ही भांति भले ही भल मोरा, गुरु गोसाई साहिब सिया राम, लागत मोहि निक परिणाम। मैं अपने हृदय में सब और खोज कर हार गया। मेरी भलाई का कोई साधन नहीं सूझता। एक ही प्रकार भले ही निश्चय ही मेरा भला है, वह यह है कि गुरु महाराज सर्व सामर्थ्य और श्री सीताराम जी मेरे स्वामी, इससे परिणाम मुझे अच्छा जान पड़ता है। दोहा। साधु सभा गुरु प्रभु निकट कहूँ, सुथल सत्य भाव प्रेम प्रपंचु की, झूठ फुर जा नहीं मुनि रघुराव। साधु की सभा में गुरु जी स्वामी के समीप इस पवित्र तीर्थ स्थान में सत्य भाव से कहता हूँ, यह प्रेम है या प्रपंच, छल कपट, झूठ है या सच, इसे सर्वज्ञ मुनि वशिष्ठ जी और अंतर्यामी श्री रघुनाथ जी जानते हैं। भूपति मरण प्रेम अनुराखी, जननी कुमति जग तू सब साके, देखी न चाही विक्रमा तारी, जा रही दूसरा जरपुर नर नारी। प्रेम के प्रण को निभा कर महाराज पिताजी का मरना और माता की कुबुद्धि दोनों का साथ संसार साक्षी। माता व्याकुले भी देखी नहीं जाती। अवधपुरी के नर नारी दूसरा तप से जल रहे हैं। वही सकल अनरत कर मूला, सो मुनि समुझी सहियो, सब सूला सुनी बन गौनु, किन्न रघुनाथा, करी मुनि वेश लखन से साथा, बिनो पानहीन पया देही पाए, संकरु साखी रहे हूँ यही घाय, बहुरी निहारी निषाद स्नेहु, कुलिस कठिन उर भय न बेहू। मैं इस सारे अनर्थों का मूल हुआ सुन और समझकर मैंने सब दुख सहा है। श्री रघुनाथ जी लक्ष्मण और श्री सीता जी के साथ मुनियों का सा वेश धारण कर बिना जूते पहने, पाँव प्यादे पैदल ही वन को चले गए। यह सुनकर शंकर जी साक्षी है, इस घाव से मैं भी जीता रह गया। ये सुनते मेरे प्यार नहीं निकल गए। फिर निषाद राज का प्रेम देखकर भी इस वज्र से भी कठोर हृदय में छेद नहीं हुआ, यह फटा नहीं। अब सबू आँखिन देखूँ बाई, जियत जीव जड़ सबही सहाई, जिन्हें निरखी मग सांपिनी बिची, तजी विषम विषु तामस्ती जी। अब यहाँ आकर सब आँखों देख लिया, यह जड़ जीव जीता रहकर सभी सहावेगा, जिसको देखकर रास्ते के सांपिनी और बिच्छी भी अपने भयानक विष और तीव्र क्रोध को त्याग देती है।